हाँ राइट घुमाओ। छोड़ दो यार, ऐसा लग रहा है मैं ही चला रहा हूँ। गाइस यहाँ तो बारिश स्टार्ट हो गई है। छाता लाना चाहिए था, ऐसे ढक के जाता है। अरे हाँ छाता लाना चाहिए था। हे गाइस गुड मॉर्निंग, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। तो अभी नहा धो के रेडी हो गया हूँ, अब चलते हैं बाहर, सबसे मिलते हैं और फिर ब्रेकफास्ट करेंगे। बड़ी अम्मी गुड मॉर्निंग, प्रणाम। ऐसे नहीं करते प्रणाम। मैंने कितनी बार बता रखा है कैसे करते हैं। अरे हाँ पता है, मुझे पता है। एक बार फिर दो अंगूठों में, दोनों हाथों को दो अंगूठों में रखते हैं। जो अंगूठे नहीं होते ये, इनमें रखते हैं। ऐसे करके देख, ऐसे दोनों अंगूठों में, वो प्रणाम माना जाता है। ये ऐसे करके ये प्रणाम नहीं माना जाता। ये तो खाली एक क्या कहते हैं, फॉर्मेलिटी करनी है। ये क्या है, ये प्रणाम है। ये क्या है प्रणाम? मैं तो सही करता ना, आपने बता रखा है। हाँ मैंने बताया था, वैसे ही करता है। मैंने इसको बता रखा है ना। गाइस को बता दो करके, गाइस को मतलब करके बता दो कैसे करना चाहिए। सबसे पहले हमको होना पड़ता है बड़ी मम्मी के सामने खड़ा, ठीक है। फिर हमको ऐसे होना पड़ता है, फिर हमको अपने हाथ, फिर हमको अंगूठों में टच करना होता है, ऐसे दोनों हाथों से। आप ऐसे तो बच्चे हो, चाहे आप तो सिर भी रख सकते हो। पता है क्या कह रही हूँ मैं? आप बच्चे हो ना छोटे, तो आप सिर भी रख सकते हो। ठीक है। हाँ ये होता है। मम्मी करता तो हूँ मैं भी। हाँ तो बात करते हैं सुबह उठ के प्रणाम करने की। तो हमको जो भी सुबह उठ के मिलता है तो हम उनके पैर छूते हैं, मम्मी पापा जाते थे। आपने व्लॉग में देखा होगा सबके। तो जितने बच्चे देख रहे हैं, बच्चे क्या बड़े भी देख रहे हैं, उनको अपने माता पिता के इस तरह से सुबह उठते ही पैर छूने चाहिए। और जिस तरह से मम्मी ने बताया ना, उस तरह से छूने चाहिए। हाँ उस तरह। और क्या, खाली रियल ये करने से नहीं होता। रियल पोस्चर यही होता है, अंगूठों में टच करना दोनों हाथ, तब वो प्रणाम माना जाता है। तो जितने बच्चे मुझे देख रहे हैं, आप भी रूटीन बना लो अपने पेरेंट्स को इस तरह से प्रणाम करने सुबह उठते ही। तो ब्रेकफास्ट में क्या बना है? ब्रेस्ट में क्या थोड़ा क्या बोल रहे हो? ब्रेकफास्ट नाश्ता। ब्रेकफास्ट में बनाया था मैंने, सब कुछ ही बनाया था। रोटी सब्जी भी थी, पोहा भी था। अब तुम उठे ही नहीं, लेट उठे। अब तो दाल चावल खाने पड़ेंगे। अब लंच का टाइम हो गया, लंच का टाइम हो गया ना, तो अब तो दाल चावल खानी पड़ेगी। गाइस मम्मी लोग पहले ही ब्रेकफास्ट कर लेते हैं। मैं लेट हो गया थोड़ा उठने में, बिकॉज रात को एडिटिंग में लेट हो गया था। तो ये होता रहता है कभी कभी, कभी लेट उठता हूँ, कभी जल्दी। कोई नहीं, दाल चावल खाते हैं। खा लेगा, दाल चावल तो अच्छे लगते हैं। भाई दाल चावल भी इतना ही पड़ा, देखो चावल इतने पड़े हैं, दाल इतनी सी पड़ी है। मैंने तेरे को कब से कहा था खा ले, और सबने खा लिया, थोड़ा बचा है। हो जाएगा इससे, कोई बात नहीं, और हो जाएगा। अरे कुछ बना लूंगा, सौते वेजिटेबल बना लूंगा, कुछ बना लूंगा। और बना देती हूँ थोड़ा। अरे मैं बना लूंगा कुछ भी, कुछ और बना लूंगा। पूरा दिन झाड़ू करते रहते हो क्या? सुबह भी झाड़ू, दिन में भी झाड़ू। तो क्या करूँ, देख तो ये कितनी धूल कहाँ से रहती है? कुछ समझ नहीं आ रहा, जो क्या करूँ, करना तो पड़ता है। तो ये है बेस्ट हेल्दी ब्रेकफास्ट। ब्रेकफास्ट भी हो गया है। और आज कुनाली के लिए भेजा है किसी ने एक स्टीयरिंग, जो कि बच्चे यूज कर सकते हैं गाड़ी में लगा के। जैसे कि गाड़ी चलाते हो, जैसे कि गाड़ी मान लो राइट मोड़नी है तो राइट करने के लिए, लेफ्ट मोड़नी है तो ये स्टीयरिंग व्हील है कुनाली के लिए स्पेशली। छोड़ दे, तो येलो है, पोर्स चलाऊंगा इससे। अरे हाँ येलो पोर्स, येलो स्टीयरिंग। एक चीज बताऊं, हमने पहले ब्लैक पोर्स ली थी, तो इसमें ब्लैक कलर भी है, फिर येलो इसमें। हाँ येलो ले रही, मतलब ये क्या है, ये क्या है, ये क्या है? ये इसको चिपकाने वाला पड़ रहा है। अच्छा ये ऐसे लगता है, ये ऐसे लगता है और फिर गाड़ी में चिपका दो, फिर ऐसे चलाओ है। ओ इसमें बटन भी हैं, बटन भी हैं। अब चलते हैं गाड़ी के अंदर और पोर्श में लगाते हैं इसको, फिर कुनाली चलाएगा। रूफ खोल लेते हैं। आज कुनाली चलाएगा गाड़ी अपने स्टीयरिंग से। हाँ इधर चिपका, चिपका चिपका, सही है सही है। स्टीयरिंग तो चिपक गया, अब घुमा के देखना, घूम रहा है। अरे वाह, 360। चलो स्टार्ट कर दो। हाँ हो गया स्टार्ट। अब एक काम करो, उधर घुमाओ, उधर घुमाओ, घुमाओ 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 घुमाओ। गियर लगा, उसको पीछे करो, बिल्कुल पीछे करो इसको। दबा के? हाँ इसको दबा के पीछे करो। वो नहीं हो रहा। हाँ हो गया हो गया। अब सुनो, हल्का हल्का इधर करना, हल्का हल्का, हल्का हल्का करो, हल्का। हाँ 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 राइट घुमाओ। छोड़ दो यार, ऐसा लग रहा है मैं ही चला रहा हूँ। गाइस देखो आज दो स्टीयरिंग हो गए हैं पोर्श में, एक येलो स्टीयरिंग और एक ब्लैक स्टीयरिंग। लेफ्ट घुमाओ, लेफ्ट घुमाओ, आराम से लेफ्ट घुमाओ। स्टीयरिंग को ना हल्का सा मूव करते हैं, ऐसे हल्का सा। जब मैं भी मूव करता हूँ तो हल्का सा मूव करता हूँ, ऐसे हल्का सा, हल्का ऐसे, हल्का ऐसे, हल्का। तो स्टीयरिंग मूव करना हो ना, हल्का सा ऐसे करो, हल्का सा एक ही हाथ से ऐसे करो, ऐसे करो। गाइस सामने बादल देखो कितने खतरनाक लग रहे हैं भाई, कितना क्या मौसम हो रहा है सामने। कुनाली क्या करें, कुनाली वहां चले ऑफ रोडिंग करें? चलो भाई लग गई। यहाँ से नीचे से लग रही होगी, ये देख पौधे है ना, नुकसान कर सकते हैं ये। थोड़ा जल्दी से मेरे को घर भेज दो। क्यों?
सुसु आ रही है। अच्छा सर तो अब मैं बैठ गया आपकी सीट में, अब मैं चलाऊंगा रियल स्टीयरिंग से। सर टेंशन मत लो, चलानी आती है। कैसे, क्या करोगे बताओ, चलानी होगी तो क्या क्या करोगे? सर देखो, मेरे को पता है पार्किंग, अभी पार्किंग में, ठीक है, आगे होता है पार्किंग, फिर होगी ड्राइव, फिर होगी क्या कहते हैं, क्या होती है? रिवर्स। तो अभी अभी क्या करोगे, क्या करोगे अभी अभी क्या करोगे आप? रिवर्स करूंगा, रिवर्स क्या होगा रिवर्स करने से? पीछे आएगी। तो स्टार्ट कैसे करोगे? हैं? स्टार्ट कैसे करोगे? करो, स्टार्ट कर दिखाओ। स्टार्ट ही नहीं होगी आपसे, नहीं होगी कुनाली। स्टार्ट करने के लिए पैर पहुंचने चाहिए नीचे, ब्रेक दबा के होती है स्टार्ट। ब्रेक बीच वाला है ना? हाँ ब्रेक दबाओ, करो स्टार्ट, होएगी नहीं। ओ स्टार्ट तो कर दी भाई इसने। सर कर दो रिवर्स में कर दो। अब नहीं आ रही ससु क्या? नहीं, अब नहीं आ रही ससु? खत्म हो गया। मम्मी मूली छिल रही है देखो। इसका भुजिया बनाऊंगी आज। भुजिया? हाँ, सब्जी भुजिया बनती है ना, तोड़ के कस के फिर मूली की भुजिया? हाँ, मूली की भुजिया वाह यार गाइस, आज मूली की भुजिया खाएंगे। ये देखो, अम्मा ने भेजी है गाँव से। अच्छा अम्मा ने भेजी है गाइस, ये हमारे गांव से आई है, अम्मा ने भेजी है भाई। अम्मा ने खुद बोई होगी क्या? बड़े तो मैं काटता हूँ। ये मम्मी ने आलू छिले थे, मेरा हाथ छिल गया उसमें। सर तो अभी मैं इसको अपने मुंह में लगाऊंगा और ये बोलेगा कि निकालो उसको। कुनाली वो भी खेलना चाह रहा है आपके साथ, पता है? वो देखो, वो खुद खेल रहा है आपके साथ, वो कह रहा है निकालो इसको। और देखो पिछवाड़ा देखो भाई। अब चलते हैं पोर्श लेके घूमने के लिए, और स्टीयरिंग भी लेके चलते हैं। नीलू को दिखाऊंगा मैं। भाई कितना क्यूट लग रहा है देखो ये। अरे भाई भाई मैं बहुत तेज गाड़ी चला दूंगा। आपके लिए तो है वो। यार, मैं बहुत तेज गाड़ी चलाता हूँ भाई। एक मिनट रुकना। हेलो भैया, देखो। हेलो, कैसे हो? बढ़िया भैया। हेलो हेलो। अरे क्या कटिंग आ रही है भाई इसमें, खतरनाक। अरे ओ भाई ये क्या चीज है? क्या? अरे स्टीयरिंग पकड़ के रखो, स्टीयरिंग पकड़ के रखो। अरे अरे हाँ, ठीक है, आगे देखना पड़ेगा। हिल जाएगा भाई, हटो हट जाओ भाई, ठोक दूंगा मैं। क्या यार ये भाई, सारी गाड़ियों में यार फीचर होना चाहिए। गाइस यहाँ तो बारिश स्टार्ट हो गई है। भाई छाता लाना चाहिए था, तो ढक के जाता है। अरे हाँ, छाता लाना चाहिए था। भाई तुम्हारे चक्कर में मैं शीशा बंद कर रहा हूँ, बारिश आ रही करके, यहाँ छप्पर ही खुला पूरा। छप्पर बंद करो। छाता दे दो भाई, ऐसे पकड़ के जाऊंगा मैं। अरे स्टीयरिंग पकड़ो, स्टीयरिंग पकड़ो, स्टीयरिंग। भाग गई गाड़ी इधर को, हट जा रे, तेज की बारिश से हट जा, हट जा। अरे छाता भी तो पकड़ लिए, छाता भूल गया मैं। छाता भी पकड़ो, स्टीयरिंग भी पकड़ो। हल्की चलानी पड़ेगी, छाता उड़ गई मेरे। उड़ गई। यार भाई खतरनाक हो गया आज तो यार गाड़ी के साथ। अरे हैंडल यार छोड़ दे रहा हूँ मैं बार बार ही। हैंडल मत छोड़ो यार। हैंडल नहीं भाई, अरे मत करो यार, अरे मत करो यार, मेरे से बैलेंस नहीं हो रहा। अरे मत करो भाई। अब चलाऊंगा भाई मैं तेज। अबे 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 निकल गया, अबे हैंडल ही निकल गया। हैंडल ही निकल गया भाई ये। अब क्या करे, गाड़ी साइड लगा, कंपनी वालों को बुला। ये गलत चीज है भाई, ये क्या है? ये जेब में चोरी नहीं होगी भाई ये गाड़ी। हैंडल घर को लेके जाऊंगा मैं। खतरनाक भाई, चिपकाओ इसे, जल्दी चिपकाओ यार, गाड़ी ठुक जाएगी। भाई अब चिपक ही नहीं रहा है, हो गया खराब। पोर्शे वाले को फोन करता हूँ, रुको। तो निर्मल को ड्रॉप कर दिया, अब जा रहा हूँ घर। भैया मजा ही आ गया आज तो, इतना हंसे है ना हम वो स्टीयरिंग को देख के। अब ये लगा रहेगा भाई, इसको निकालूंगा नहीं। सोसाइटी पहुंच चुके हैं। ओलू कुनाली कर रहा है अपनी पढ़ाई, मम्मी चाची है नहीं, और यहाँ बन चुका है मूली की भुजिया। ये आपको मैगी लग रही होगी, बट ये मैगी नहीं है, ये मूली का भुजिया है। जय माता रानी। तो अब करता हूँ डिनर, मूली की सब्जी रोटी, और साथ में कुनाली के साथ मैं देख रहा हूँ आज शॉर्ट्स, टीवी देख रहा हूँ मस्त। फिलहाल इस ब्लॉग को एंड करता हूँ, पसंद आए तो लाइक कर देना एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। तो अब चलते हैं। अब क्या होगा, मैं ब्लॉग बना रहा हूँ, पीछे से भौंकने लग जाता है ये। जब मुझे बोलना होता है तभी भौंकना होता है क्या इसको?